पढ़ने के अलावा हमारे पास अब कोई रास्ता है नहीं। अब हम कोई बिजनेसमैन तो है नहीं। अभी अंबानी अडानी ना हमारे पुरखों अब इतनी जमीन छोड़ गए कि हर आदमी के पास 200 एकड़ 300 एकड़ जमीन हो या बनी बनाई प्रॉपर्टी तो आदमी कुछ और भी कर लेगा। पढ़ने के अलावा हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। एक बात और है कि जो आदमी लोअर मिडिल क्लास होता है, एक और क्लास होती है लोअर मिडिल और अपर क्लास के बीच में भी एक क्लास आती है जो लोअर और मिडिल के बीच में होता है। अमूमन लोअर और मिडिल